कल पुतुम लाइव वीडियो जा रहा थी रजिस्टर ला रहा है लाइव वीडियो जा रहा थी लाइव वीडियो हेलो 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 ये देखो मशीन पूरा रेडी एकदम रेडी है ना मैडम एक्टिव होने के लिए नहीं हुआ है ना बहुत गर्म लगेगा लेकिन
मैडम रेडी है ना? कौन सा डिपार्टमेंट का है मैडम? आज का है ना? सब आ सकता है देख के, पूरा सब रेडी है। देखो आंख का चेक करने के लिए भी आप आ सकता है यहाँ में। देखो पूरा मेडिसिन भी रहेगा, बुलाए सब कुछ रहेगा। सबको अनुरोध करता है आइए इंदिरा गांधी पार्क में। वो देखो वो गाड़ी करा है, देखो ये गाड़ी कैंसर स्क्रीनिंग ना, वो देखो कैंसर स्क्रीनिंग के लिए। मैडम लोग पूरा टकाटक रेडी है, मैडम लोग रेडी है ना? देखो मैडम लोग पूरा रेडी है, बुलाए आप सब लोग आ जाइए, जितना इतना नगर लोग आली पार्क में आ जाइए। रेडी है? नहीं नहीं इतना तो आएगा, तो इतना तो ये क्या काम मैडम? ये टोबैको। और टबाको देखो ये मैडम लोग सब रेडी हो रहा है। Thank you.
के बीच a very warm welcome to all on this Milan Health Camp. I'm Dr. Parvi Londi and I'll be your host. So let's start our inaugural ceremony. To start our program, I would like to request our DMO, ICR, Dr. Kipa Tugye, to give welcome address. Good morning, everyone. So, weather is so fine and everything is fine. So, on behalf of District Health Society, ICR, welcome our chief guest, today's chief guest, who is our Honorable Minister for Health and Family Welfare. And I also welcome our Learned Commissioner, sir, Health and Family Welfare, and also welcome Dr. Riken Rina, our Director of Health Services, and I also welcome our Director Trims, Dr. Moji Jini sir, and I also welcome Vijay Sora sir, MD NHM, and I also welcome Dr. Hage Ambing, Director of Medical Education, and I also welcome today's lady, director of our health and family welfare, Dr. Amping Parme, director of health and family welfare. So, it's a first time in the history of Arunachal Pradesh, the same times in every district we are having a statewide mega health camp, and especially for screening and giving awareness to our people who are especially in the today in Ithanagar. We have a special focus on the working department, and we have intimated them also that today holy day should be given to for those working staffs department, and especially they should come and they should visit this today's screening and awareness program and treatment also. We have of course 22 facilities, health facilities, in services we are giving. Sorry, our district health society chairman, I also welcome. He's of course a guest. We two are the host. Sorry, today. So we are having 24 services to deliver today. I will request each one, and especially in the public health services, as in ICR, public health services, to my special request will be to my doctors, nurses, and paramedical workers to give a sincere service to those beneficiaries who will be coming, and we will start from now and we will end till the patient. Till the patient or beneficiary will be coming. And here again, I would like to extend my welcome to all my senior officers, state nodal officers, and program officers from districts and state also. And a special welcome to Apollo Children Hospital, especially Dr. D. Raja sir, and Smile, Mission Smile, and 3D from Assam, Guwahati. And saying so, I again welcome each one of you and thank you. Thank you, sir. Now we'll have a lightening of the lamp. So for that, I would like to request our chief guest, Sri Vairambagi Sarji, and other dignitaries in the dais. So.
Thank you, everyone. Now we have a small felicitation program. First of all, to give a very felicitation, I would like to request our chief guest, Sri Bairam Bagi sir, Honorable Minister, Health and Family Welfare. This I would like call one by one. First of all, Srimati Kimi Boram. These are sanitary assistants who continuously works to maintain hygiene in our welfare, Sri Pavan Kumar Jain sir. From Apollo team, I would like to request Dr. Rajguru Ganesha, pediatrician cardiologist. I would like to request our chief guest, Sri Bairam Bagi Sirji, to say a few words. सभी को नमस्कार. सबसे पहले
तो हमारे इस स्टेट बैंक मेगा हेल्थ मेला में आए सभी लोगों को मेरे ओर से नमस्कार। हमारे साथ हमारे कमिश्नर हेल्थ के और सभी डायरेक्टर्स और बाहर से आए हुए सभी डॉक्टर्स और जो आए हैं और साथ साथ में सारा हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट के सभी लोग। ये एक छोटा सा शुरुआत हम लोगों ने किया है कि पब्लिक को ये जताने के लिए कि सरकार और हेल्थ डिपार्टमेंट पब्लिक के लिए, अरुणाचल के लोगों के लिए कितना चिंता करते हैं, कितना सोचते हैं। ऐसे हम लोग हमेशा तो हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट और चेकअप वगैरह होते हैं, लेकिन हम बाहर में आकर इस जो फील्ड में आकर करने से इसका अलग ही एक छाप होता है। आम आदमी जो लेबर क्लास है वो हमेशा सुबह से लेकर के शाम तक उनको हेल्थ चेकअप करने का मौका ही नहीं मिलता। वो हमेशा अपना रोजमर्रा का जिंदगी में सुबह उठ करके काम में जाता है और शाम हो जाता है, फिर उनको मौका मिलता ही नहीं, तो उनको हॉस्पिटल जाने का मौका भी नहीं मिलता है। इसलिए इसका फायदा सबसे ज़्यादा मैं सोचता हूँ कि अपना लेबर क्लास लोगों को, मजदूर भाई को, उनको मिलना चाहिए और गाँव का जो लोग है जो हॉस्पिटल नहीं आ सकते। इसलिए एक छोटा सा शुरुआत है हम लोगों ने किया है। मैं सभी हेल्थ डिपार्टमेंट के अरुणाचल के और अभी जो हमारे यहाँ यहाँ बैठे हैं और सभी अरुणाचल के हेल्थ डिपार्टमेंट को, डॉक्टर्स नर्स जो भी यहाँ हमारा स्टाफ इन्वॉल्व है, उन सबको मैं मेरा अपने तहे दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। इस छोटा सा हम लोगों का जो हम लोगों ने पहल किया है उसमें सभी लोग इतना इन्वॉल्व हुआ है, मुझे अच्छा लगा है कि एक एक अभी मैं जहाँ डी एम ओस का ग्रुप में था और मेगा हेल्थ ग्रुप में जो हमने देखा है, व्हाट्सएप ग्रुप में देखा है, बाकी जगह में भी बहुत जोरदार से कर रहा है। उनका जो एक इस तरह का जो मैनेजमेंट किया है उनका भी बहुत बढ़िया से हुआ है। हम सोचते हैं सिर्फ ईटानगर में ही अच्छा हो रहा है, बल्कि नहीं है, इससे भी अच्छा अच्छा कर रहा है बाकी डिपार्टमेंट अपना डिस्ट्रिक्ट में भी। तो इसलिए मैं सभी को, अरुणाचल का सभी हेल्थ डिपार्टमेंट को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोगों का बिना कोऑपरेशन से शायद ही ये काम हम कर सकते हैं। और लेकिन इससे एक अच्छा मैसेज भी जाएगा कि पब्लिक को कि डिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट पब्लिक के लिए कितना सोचते हैं, ये एक मैसेज क्लियर कर जाना जरूरी है। और मेरा तरफ से यहाँ कुछ ज़्यादा मेरा क्या सामने ज़्यादा बोलने का नहीं है, आज प्रैक्टिकल काम करने का दिन है, हम लोग काम ही करेंगे। और आप लोगों को मेरा आग्रह है, मेरा रिक्वेस्ट है कि जो भी पेशेंट को डील करेगा थोड़ा सा सॉफ्ट स्पोकन हो तो अच्छा होगा, क्योंकि हम हमेशा विश्वास करते हैं कि आपका बोल चाल अगर थोड़ा सॉफ्ट स्पोकन होता है तो हर एक चीज़ अच्छा होता है। एक एग्जाम्पल के हिसाब में अगर आप बोले चाय पीजिए और चाय पियो, ये एक लैंग्वेज में ही बहुत डिफरेंस हो जाता है। आप चाय पियो बोलेगा और चाय पीजिए बोलेगा तो उसमें एक सॉफ्ट स्पोकन आ ही जाता है। तो शायद मुझे इस उम्र में आप लोगों को समझाने का जरूरत नहीं है, सब काफ़ी समझदार है। मैं स्पेशली अपना नर्स जो बहन है उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि सारा डिपार्टमेंट जो मेडिकल को है, हॉस्पिटल को है, डॉक्टर्स तो है ही है, वो अपना रूटीन ड्यूटी करके जाता है, लेकिन आप लोग संभालते हैं और रिस्पॉन्सिबल आपका ज़्यादा है। तो इसलिए पेशेंट को या किसी को भी डील करने में थोड़ा सा अगर सॉफ्ट स्पोकन होगा तो अच्छा रहेगा। मेरा आप लोगों से ये, आज भी दिन में बहुत सारा लोग आएगा, गाँव का लोग आएगा, यहाँ का भी लोग आएंगे, तो उन लोग इतना पढ़ा लिखा भी नहीं होता होगा, उनका लैंग्वेज उसका बोल चाल से आपको गुस्सा नहीं होना चाहिए, उल्टा आप उनको कितना अच्छा से बात कर सकेगा ये आपको प्रयास करना चाहिए। तो इतना ही मैं कहना चाहूँगा कि ये एक हम लोगों ने जो सारा मिलके हम लोगों ने हेल्थ डिपार्टमेंट ने मिलके शुरुआत किया है, तो ये एक अच्छा मैसेज जाए और पब्लिक को ये समझ में आए, सोचे कि हम हेल्थ डिपार्टमेंट वाले पब्लिक का हेल्थ के लिए कितना कंसर्न रखते हैं, यही मैसेज जाना चाहिए। और मैं सभी दोबारा से सभी अरुणाचल वासियों को अभी भी मैं आग्रह कर रहा हूँ कि सभी इस मेला का लाभ होता है और मेरा डिपार्टमेंट को मैं दोबारा से मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। थैंक यू सर। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट Dr. Riken Veena, Director of Health Services, to give away one of things. Honorable Minister, Health and Family Welfare, Learned Commissioner, Health and Family Welfare, Learned Deputy Commissioner, ICR,
all the directorates of the guys, guests from Apollo 10-9, Ismail train from Guwahati Assam, all the senior officers of health department, all the officials, all the program managers of health department, the media friends, and our beloved brothers and sisters who have come here for their health checkup. I really feel elated when I see the three the approaches of healthcare delivery system. Preventive, promotive, and curative services are being provided under the same roof. I think this is a unique time for all of us. I think we have seen it for the first time. In healthcare, we usually provide curative services alone. Here we are creating awareness, we are promoting, and also we are providing services to the masses. So this idea was generated in our Honorable Minister's mind, and he called us, and it was planned in a very short time. But I'm sure it is the first of its kind in the country, and I hope after this, our work may increase. Government of India might ask us how we have planned, and they may try to evaluate the same thing in other states of the country. Like last year, integrated health campaign was done in Arunachal Pradesh, doing testing for HIV along with Hep B, Hep C, and all the NCDs were screened during the campaign. Likewise, that was replicated all over the country now. Maybe this MedHealth Mela may be replicated in other parts, other states of the country in days to come. I really thank our Honorable Minister, Health and Family, who has given us this idea, this novel idea to organize this health mela across the state in a single day, covering all the 28 states, providing health services to more than 15 lakh population of the state. On behalf of Health Department, to express my heartiest thanks to you, sir. I thank our Honorable Commissioner of Health and Family Welfare, who is behind us, providing us all sorts of moral support and directions to make this day see, and we are here today to provide services to our people. I thank DC ICR, who is very active, as you all know. Under his leadership, I think in a few days' time, this health mela could be met, successful, and people will be taking benefit of the same. Thank you, DC sir. I thank all the directors who are working in unison. There is no silos. Earlier it was different. These days we all walk in unison, and when we all come together, things become easier and become more refined. I thank all the participants who have come from very far, like Chennai, Apollo Chennai from Assam, who has come here to provide services to our people who are eagerly waiting. And I, on behalf of the health department, thank all the officers and officers of health department, all the ASA workers, all the volunteers, all the program officers, and brothers and sisters who have come here today to take this benefit for screening their health. If anything is to be referred, that referral provision is also there to consult it with our commission or DREAMS. So I thank our media partners who have come here to cover today's function. And not taking much of your time, once again, I thank you all, and I wish you all a happy and blessed day today. Thank you, sir. Now our
chief guest along with other dignitaries and officers from director level will visit each stall. So I request all the staff to be seated and baki niche wala aap niche mein aa jaiye. Gracias.
सर का जो स्क्रीन है, हमारा हेल्थ मिनिस्टर वो आज पर पेशेंट है, वो पेशेंट मतलब वो अपना पेशेंट से पहले हेल्थ मिनिस्टर अपना टेस्ट स्क्रीन टेस्ट ना स्क्रीनिंग टेस्ट करा रहा है फॉर कैंसर। तो जो भी ये वीडियो देख रहा है शाम का 4-5 बजे तक होने से ही होगा आज है, क्योंकि अरुणाचल में खास करके तो सभी लोग कैंसर पेशेंट निकल ही जाता है, तो यहाँ ये सुखा मीत कहता है ना, उसका कारण से स्टोमक कैंसर ज़्यादा होता है और ब्रेस्ट कैंसर तो कॉमन ही हो गया, तो इसलिए ये ब्रेन जो है और क्या हाँ लीवर का भी बहुत ज़्यादा कैंसर होता है, तो इस ओरल कैंसर भी बहुत होता है अरुणाचल में। जो ये वीडियो को देख रहा है ईटानगर के अंदर में, हम लोग ये फैसिलिटी शाम तक है, हमारा डॉक्टर डायरेक्टर लोग भी इधर सब आज शाम तक रहेगा, और बाहर का भी अपोलो से भी डॉक्टर लोग आया हुआ है, आप लोग जैसे भी आके ये फैसिलिटी को ले लीजिए। ये बेन में जाके आपको कैंसर का स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, हमारा हेल्थ मिनिस्टर गया हुआ है, लाइव दे रहा है ना। एक्स्ट्रा बेडशीट है आपका पास में? नहीं
नॉर्मल सांस लेते रहिए सर, सबको तो बता दीजिए सर ये ऑन यस, ये आपका गॉलब्लैडर है लाइक थिंग स्टोन वगैरह और ब्राइट अंदर है नहीं नहीं नॉर्मल एकदम बाकी लोग करेंगे ना जरूरी है सर अवेयरनेस के लिए ठीक ठीक है कुछ डाउट है तो बोलो ठीक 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 एक्सरे देख के रखो ना बाद में आप अच्छे तौर से इसमें वो डाला कि नहीं डाला वीडियोग्राफर बना दीजिए सर ऑलराउंड पब्लिक आएगी कभी तो है सबको नमस्कार हमारा साथ है डीएमओ साहब आज ये मेगा हेल्थ कैंप में हम लोग आपका जो टोबैको यूनिट भी आया हुआ है और आज इस टोबैको यूनिट का जो प्रोग्राम हमारा यहाँ बहुत इम्पोर्टेंट है ईटानगर में खास करके और मैं खुद कोई भी टोबैको चीज़ नहीं लेता हूँ इसलिए मैं ही सही आदमी होगा जो आज सभी को रिक्वेस्ट करने के लिए कि टोबैको लेना नहीं चाहिए और जो खास करके जैसे स्कूल का कॉलेजेस का सामने में जो टोबैको खाता है या बेचता है उसको लेके हम लोगों ने सख्त कार्रवाई करना शुरू कर दिया। आप सभी लोग पता है प्रीम्स का बाहर में जो 100 यार्ड का सामने आसपास में जो भी टोबैको बेचता है सारा दुकान को हम लोगों ने सील किया तो इसी प्रकार सारा कैपिटल में हम लोग सील करेंगे तो इसलिए बेचने वाला को मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर सेल करना है तो बाहर में कीजिए बिल्कुल स्कूल कॉलेजेस का सामने नहीं करना है और अपना इंडिविजुअल लाइफ में भी फैमिली लाइफ में भी घर में टोबैको खास करके माता पिताजी लोग जो खाता है या दीदी लोग जो खाता है वो लोग भी नहीं खाना चाहिए और हमारा जितना भी ऑफिसेस है सभी में अभी जल्द ही लिखने वाला है कि टोबैको फ्री एरिया बोल के और जो ऑफिसर्स लोग टोबैको खाता है स्टाफ लोग खाता है वो भी अपना सुधर जाओ नहीं तो उनका ऊपर भी कार्रवाई होगी। थैंक यू। ये सरकारी जहाँ है वहाँ पे कुछ कानून होता है सिस्टम होता है अभी आप लोगों को पता है कि हमको तालो पुतम अबू आपा बोलते रहता है और लोग सोचता है कि डीसी का पास सिर्फ पावर होता है अबू आपा को लागू करने के लिए जितना भी डिपार्टमेंट है 49-50 डिपार्टमेंट जो सेक्रेटरीज है उनका पास भी पावर एंड अथॉरिटीज होता है आपको आपा एक को डालने के लिए
इसी प्रकार से हमारा जो टोबेको जो एंटी टोबेको का जितना भी कानून बनाया है उसमें जितने भी हेड मास्टर है या ऑफिस का हेड है या प्रिंसिपल है उनका पास भी जितना हमारा जो टोबेको का जो कानून अभी आप सोचते हैं कि हमारा जो मेडिकल या एडमिनिस्ट्रेशन उनका सिर्फ पास कानून है ऐसे नहीं है। अभी अपना आसपास जो 100 यार्ड का सामने में जितने भी इस प्रकार का टोबेको को सेल करता है गुटखा जर्दा क्या ये सारा चीज़ उसको आप बैन कर सकता है सीज कर सकता है जितना भी एक्शन लेना ले सकता है। आपको पुलिस जब जरूरत होता है मुझे बताइए मैं पुलिस रिक्वेस्ट करके आपको दे दूँगा। थैंक यू। सर बाहर भेजिए सर हाँ सर इसका मालिक कौन है सर तो ये हम लोग का HIV टेस्टिंग सर HIV इसमें सर बाय निविया दोस्त लाइव है लाइट नहीं है सर क्यों लाइट नहीं है भाई आप बताओ मेरा तो नेटवर्क ही नहीं है सर मोबाइल में आइए सर आप आइए आप ही बोल दीजिए आप ठीक है लग गया सबसे पहले जितना भी मीडिया साथी आप लोग आज यहाँ में आया है आज तक आप लोगों ने जितना भी मीडिया कवरेज किया है वो तो सब बेकार था लेकिन आज आप लोग सचमुच का समाज सेवा के लिए आया है क्योंकि एक इश्यू है जो हेल्थ का इश्यू है तो सर निकल गया उसको सर उस दिन आप कराया था दोबारा नहीं रोड से लेके आपका हाँ सर एक्चुअली 60 डेज का यूथ कैंपेन चल रहा है टोबैको का अंडर सर डिस्ट्रिक्ट टोबैको कंट्रोल सेल और अंडर नेशनल टोबैको कंट्रोल सेल जो पूरा इंडिया में चल रहा है हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर है तो आपका यूथ के लिए क्या मैसेज रहेगा कि उन लोगों को इसके ऊपर में अपने साइड से भी क्या इनिशिएटिव होना चाहिए ना और पब्लिक को आपका क्या मैसेज रहेगा सर उसका आप सवाल जो करेंगे सभी यूथ को आग्रह करना चाहूँगा ये टोबैको कितना डेंजर है आप लोग के लिए आप जानते हैं कैंसर होता है और इसका अवेयरनेस हम अगर आज का जनरेशन नहीं करेगा तो हम लोगों को इसके बारे में ईमानदार से उसके अवेयरनेस मिलाएगी टोबैको हम से अपना कैंसर हो जाता है
कैंसर कितना डेंजर बीमारी है ये सब समझा, इसीलिए सभी स्कूल का प्रेमिसिस हो, मेडिकल का ऑफिस ऑफिस हो, 100 मीटर का दायरे के अंदर सभी वाला जरा जो सबकी पर्सनल रिक्वेस्ट है कि चिंता ना करें, ताकि इसमें आपका भी जिम्मेवारी देखिए तो डेंजर का नाम, इसीलिए मेरा अरुणाचल वासी से भी यूथ को स्पेशल अपील है सर, इससे आप बचे रहिए, ये आपका शरीर के लिए और आपका फ्यूचर के लिए बहुत हानिकारक है। बहुत बहुत धन्यवाद सर। स्क्रीनिंग कराना वो निगेटिव होना जरूरी है, इसीलिए और उन्हें से प्रिकॉशन अलग से लेंगे, तो इसीलिए सर ये साफ से रखते हैं। प्लस जो भी अदर पब्लिक है जो वॉलंटियरली अपना चेरी स्कूटर जानना चाहते हैं, उसको अरुणाचल सर ने मोबाइल एक्सपेसी जो है एक यहाँ पे स्टेशन में, तो ये जो बाकी डिस्ट्रिक्ट में दूसरी आपका आउटरीच कैंप स्क्रीनिंग का अभी दिल्ली में चल रहा है, तो नेक्स्ट में भी जी स्पेशली सर अभी हम ले रहे हैं कि टारगेट ले रहे हैं कि जो अलोंग भी असम में बहुत अभी राइज हो रहा है, सर्च हो रहा है और हमारे यहाँ भी है, तो अलोंग भी असम बाउंड्री में जितना भी हमारा कनेक्टेड डिस्ट्रिक्ट है उसको हम बैनर के सामने गांधी जयंती से पहले आज 1 तारीख है, इसके लिए हम लोगों ने सारा हेल्थ डिपार्टमेंट में अपना डायरेक्टर कमिश्नर सभी लोग स्टाफ से हम लोगों ने तय किया है कि गांधी जयंती से पहले पहले गांधी सेवा और इसको नज़र रखते हुए अपना चुनाव का लोगों का नेतृत्व हेल्थ मेला सारा डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल का आज चल रहा है 1 तारीख, आज का दिन में हर एक डिस्ट्रिक्ट में ये हेल्थ मेला है। इसका सिर्फ एक ही मुद्दा मौको है कि पब्लिक को जो बेनिफिट है, जो रेगुलर ड्यूटी करने वाला जो वेज आना वाला वो सुबह से लेकर शाम तक वो अपना हेल्थ चेकअप नहीं कराते, वो मेडिकल हॉस्पिटल नहीं जाता, उसके लिए से खुला जगह में पहुँच रहा है ताकि वो जहाँ भेज दे क्योंकि जहाँ आपके आपने यही इसका मेन मुद्दा है ताकि पब्लिक को मैक्सिमम बेनिफिट हो। और मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि आपको अभी भी अगर ये लाइव चल रहा है तो मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि इस हेल्थ मेला का वो लाभ यही था आपका हेल्थ मेला का ये पब्लिक को मैक्सिमम बेनिफिट दे ताकि हमारा अरुणाचल का वासी रोग से बीमार से मुक्त हो सके। ये सुबह अभी 9 बजे शुरू हो गया, शाम का 6-7 बजे जब तक अपना पब्लिक आते रहेगा, पेशेंट आते रहेगा तब तक चलेगा। सभी डिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट सब लोग आया अभी, सब डिपार्टमेंट सभी आपका कैंसर दस्ती से लेकर के बड़ा छोटा मोटा दस्ती लेकर सब कुछ है यहाँ पर, सब इसका बेनिफिट ले सकता है। एक्सरे भी ऑन द स्पॉट हो जाएगा आपका, कैंसर का है यहाँ पे आपका, HIV का है यहाँ पे, सब कुछ का है, इसलिए मैं सारा चीज़ बता नहीं पाऊँगा, आप जाके खुद देखिए कितना। थैंक यू।
हमने।